बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सज्जाद मलक और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो सज्जाद बाइक रिपेयरिंग। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है CD 70 के ऊपर कि जो चलते वक्त गाड़ी रू रू करती है ना, कुकू की मुख्तलिफ आवाज़ें निकालती हैं। उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि वो किस तरह बंद करनी है और किस तरह उसको साउंड करना है। गाड़ी को बिल्कुल जैसे ज़ीरो की आवाज़ होती है उस तरह हमने करना है। तो उससे पहले मेरी एक आप दोस्तों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो दोस्त अब आप चैनल पे न्यू आए वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच रहेगा। साथ बेल आइकन लाजमी उसको क्लिक करना है। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कि इसका क्या क्या ओपन करना है। तो आपको करके दिखाएंगे कि हमने इसमें क्या चीज़ डालनी है, कौन सी है। इतनी ज़्यादा महंगी नहीं है जिससे गाड़ी बिल्कुल खामोश हो जाएगी, चलते वक्त कोई आवाज़ नहीं आएगी उसमें। दोस्तों इसके लिए हमने क्लच टापा ओपन करना है। क्लच टापा ओपन करने के लिए पहले हमने किक खोलनी है, सलेंसर और इसका फुट बार खोलना है। उसके बाद फिर हमने इसका क्लच टापा ओपन करना है। तो आगे फिर हम आपको बताएंगे कि अभी हम आगे हमने क्या चीज़ डालनी है, कौन सी खोलनी है। टापा इसका ओपन हो चुका है। तो अब हम आगे आपको ये बताएंगे कि अब हमने क्या इसका ओपन करना है। अब हम इसका जो है क्लच बॉक्स उसको ओपन करेंगे। तो फिर इसकी जो बक्स वाली छोटी गिरारी है हम वो निकालेंगे। फिर उसके बारे में हम आपको डिटेल देंगे। ये है इसकी बॉक्स की गिरारी, क्लच बक्से वाली गिरारी से बुलाया जाता है, छोटी गिरारी। तो इसकी वजह से ना गाड़ी चलते हुए शोर करती है, गाड़ी जो है रू रू की आवाज़ ज़्यादा पैदा करती है। तो लिहाजा ये आवाज़ अच्छी नहीं होती। इसके लिए हमने जो है ना देखते हैं अब गिरारी चेंज कर दें कि यह इसकी साइड भी उठाई जा सकती है। तो अगर गिरारी की साइड उठाई जाए तो फिर भी ये आवाज़ बंद हो जाएगी, इसकी बिल्कुल खामोश हो जाएगी। तो अब हम बताते हैं आपको इसका क्या करना है। दोस्तों गिरारी ये इसकी ओल्ड गिरारी है क्लच वाली। तो अब हम इसमें ये न्यू डालेंगे, हम इसमें डालेंगे क्राउन लिफान की। ये इसका रिज़ल्ट अच्छा है। तो इसकी कोई आवाज़ नहीं है, सब आवाज़ें ख़त्म हो जाएगी। जो इसकी ये रू रू वाली आवाज़ थी या कूं करती थी चलते वक्त, वो बिल्कुल अब खामोश हो जाएगी। तो गाड़ी की जो इससे ये पिक भी अच्छी बन जाएगी। पिक पे भी इसका असर पड़ेगा लाजमी, इंशाल्लाह फ़र्क पड़ जाना ज़रूर। लॉक वाशर लगाने के बाद ये एक प्लेन वाशर होती है, ये रखनी होती है, जिसके ऊपर आउटसाइड ऊपर एक लिखा होता है। ये आउटसाइड को बाहर की तरफ रखना होता है, दूसरी साइड पे कुछ भी नहीं प्रिंटिंग हुई। तो इसकी थोड़ी सी डाल सी बनी होती है आउटसाइड की तरफ से, तो उसको बाहर की तरफ करना होता है। उसके बाद हम इसका नाट लगाएंगे। तो फिर इसका हम बक्सा जो है वो टाइट करेंगे रोटी के साथ। जैन इसका ख़राब था तो जैन हम इसको जैन ही लगा रहे हैं, होंडे का ही, लोकल नहीं लगा रहे हैं। क्योंकि लोकल जैन नहीं लगाने चाहिए। लोकल जैन से ये होता है कि फिर ये लीकेज कर जाते हैं। तो इसलिए हम इसको ओरिजिनल जैन ही लगाएंगे। अब हम इसका क्लच टापा लगाएंगे। तो
उसके बाद इसके बाकी जो है सामान वो लगा के गाड़ी को कंप्लीट करेंगे हम। तो फिर आपको हम इसकी आवाज़ जो है वो बताएँगे इंशाल्लाह। इससे अब ये गाड़ी की आवाज़ बिल्कुल फिट हो जाएगी, कोई किसी किस्म की एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं होगी, कोई रू नहीं होगी। गाड़ी की आवाज़ जो है वो बिल्कुल चलते वक्त जैसे नई गाड़ी होती है उस तरह से हो जाएगी। ये तो दोस्तों बाइक का काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। बाइक की हमने टेस्ट ड्राइव ले ली है। बाइक के अंदर जो पहले कूं कूं की या रू की आवाज़ें थी चलते वक्त आती थी वो अब बिल्कुल सारी ख़त्म हो चुकी हैं। अब गाड़ी बिल्कुल साउंड हो चुकी है और गाड़ी की पहले से पिक भी ज़्यादा हो गई है, अब अच्छी पिक है इसकी। तो हमारा वीडियो बनाने का मकसद ये था, हमने आपको वीडियो के अंदर बताया है कौन सी गाड़ी डालनी है। तो नई हमने डाली है, ये हम पुरानी दिखा रहे हैं आपको। ये बक्से वाली गाड़ी सिर्फ नई डाली है। जिस दोस्त की बाइक के अंदर कूं कूं या रू की आवाज़ होगी वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। गाड़ी नीट एंड क्लीन चलेगी और उसके अलावा गाड़ी की पिक भी बढ़ जाएगी। तो कोई एक्स्ट्रा आवाज़ उसके अंदर नहीं होगी ये गाड़ी डालने से। तो इंशाल्लाह अब हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो और मज़ीद मालूमाती लेके आएंगे। तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।